देखिए दोस्तों, हम इस एसी में R32 गैस इंस्टॉल कर रहे हैं और इसमें 0.55 ग्राम गैस आएगी। और दोस्तों इसका एम्पेयर देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पे है 8.50 एम्पेयर। अभी तक हमारा यूनिट चालू नहीं हुआ है और हमारा एम्पेयर ले रहा है 0.35, 36, 37 के करीबन, ठीक है। और हमने इसमें ना गैस दोस्तों स्टैंडिंग प्रेशर में छोड़ दी है। ये हमारा स्टैंडिंग प्रेशर पूरा 250 यहाँ पे हो चुका है। जब ये रनिंग में आएगा, जब धीरे धीरे डाउन होगा, देखिए एम्पेयर बढ़ रहा है और हमारा एसी ऑन हो चुका है, कंप्रेसर स्टार्ट होने वाला है, ठीक है दोस्तों। बने रहिए वीडियो के साथ और हम आपको पूरी वीडियो में दिखाएंगे कि हमने कितना गैस इंस्टॉल किया और कितने एम्पेयर पे हमने इसको सेट किया, ठीक है।